सर्दियों में ठंडे पानी का झटका अब नहीं। पेश है बजाज आर्मर सीरीज पेंटाकल 15L स्टोरेज वाटर हीटर, गर्म पानी का परफेक्ट समाधान। इस 15 लीटर स्टोरेज वाटर हीटर का स्टाइलिश और कॉम्पैक्ट डिजाइन आपके बाथरूम के लिए परफेक्ट है। यह आता है टाइटेनियम आर्मर टेक्नोलॉजी के साथ, जो टैंक को जंग और क्षरण से बचाता है। साथ ही पेंटाकल 5 स्टार रेटिंग के कारण बिजली की खपत कम और बचत ज्यादा। भरोसे की बात करें तो बजाज देता है आपको 10 साल की टैंक वारंटी, 6 साल की हीटिंग एलिमेंट वारंटी और 4 साल का प्रोडक्ट वारंटी। इतना कुछ सिर्फ 10,999 रुपए में। ये डिवाइस आपके घर के लिए एक स्मार्ट इन्वेस्टमेंट है। तो आज ही लाएं बजाज आर्मर सीरीज पेंटाकल 15L स्टोरेज वाटर हीटर और ठंड को कहें अलविदा। भरोसे के साथ, बजाज के साथ। लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स।